लेज़र प्लस एफआई है। इसके साइलेंसर से जो साउंड आ रहा है इसको कम करना है, मतलब ख़त्म करना है, कस्टमर का कहना है। ये कस्टमर जो है इसका बनवा भी चुका है एक बार साइलेंसर, पर इसका साउंड गया नहीं। ये पिस्टन की पिन है, इसमें मैंने एक इंडिकेटर का जो अंदर का एल्युमिनियम होता है, चाइना वाले इंडिकेटर का, उसको मैंने ऐड कर दिया इसके अंदर ताकि आवाज़ और दब सके। ये पहले एक बार बन चुका है, देखो यहाँ पूरा जोड़ाई हुई है। अभी जुड़वाए हैं, पिस्टन की गजन पिन जोड़ी है इसमें। अभी इसको साउंड सुनाते हैं।